हेलो फ्रेंड्स, इंडिया की रसोई में आप सभी का स्वागत है। सर्दी का मौसम चल रहा है, बच्चे बड़े सब दवाई लेकर भी परेशान है, तो मैंने सोचा आज मैं आप लोगों के साथ अदरक के किंडी की रेसिपी शेयर करूं। आज की ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर बना के देखिएगा। ये बहुत ही टेस्टी और हेल्दी भी है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने 250 ग्राम अदरक लिया है। इसे साफ पानी से धोकर सुखा लिया है। अभी हम इसे गैस पर भून लेंगे। हमने गैस पर एक जाली रखी है जिस पर सारा अदरक डाल दिया है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसे उलटते पलटते भून लेंगे। अदरक से कई तरह की आयुर्वेद दवाइयाँ तैयार की जाती है। अदरक हमारे जिस्म के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इससे पुरानी खांसी दूर हो जाती है, हमारे पेट की सारी बीमारियां ख़त्म कर देता है। मान लो अदरक में अनगिनत फ़ायदे हैं। तो देखिए यहाँ पर अदरक को हमने उलटते पलटते अच्छे तरीके से भून लिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। इसे ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। ये ठंडा हो गया है। इसे हम छील लेंगे। छुरी की मदद से हम इसे खुरच लेंगे। ये बड़े ही आसानी से साफ़ हो जाता है। भून कर लेने से इसमें स्मोकी फ्लेवर आता है, जिससे बनने वाली किंडी और भी जायकादार लगती है। देखिए हमने सारे अदरक के छिलके हटा दिए हैं। अब हम इसके पहले टुकड़े बना लेते हैं ताकि हमें पीसने में आसानी हो। टुकड़े छोटे बड़े साइज़ के अपने मर्ज़ी से बना सकते हैं। ये इतने अच्छे तरीके से भून गया है, इसीलिए इसके टुकड़े भी आसानी से कट रहे हैं। ये सारे टुकड़े हमने बना लिए हैं। अब हम इसे पीस लेंगे। मैंने एक मिक्सी का जार लिया है जिसमें ये सारे टुकड़े मैं डाल देती हूँ। इसे बारीक पीस कर लेना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, सूखा ही पीस लेना है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने इसे पीस लिया है। तो चलिए ये हो गया है। अब हम अगली तैयारी करते हैं। हमने गैस पर एक कढ़ाई रखी है जिसमें ये पीसा हुआ अदरक डाल देते हैं। हमने 250 ग्राम अदरक लिया है, तो इसके लिए गुड़ का इस्तेमाल भी 250 ग्राम किया है। गुड़ को हमने बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। अब हम इसे डाल रहे हैं। दोनों को अच्छे तरीके से मिला लेंगे। मिलाने के बाद में हम गैस को ऑन कर देते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते रहना है। हमें तब तक इसे चलाते रहना है जब तक कि गुड़ मेल्ट ना हो जाए। यहाँ पर गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटी चम्मच काला नमक डालेंगे और साथ ही में एक छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। इसी के साथ एक बड़ी चम्मच आमचूर का पाउडर डालेंगे और आधी चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इन तमाम मसालों को अच्छे से मिला देंगे और लगातार चलाते रहेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे। इसे चलाते ही रहना है। कुछ देर बाद हम देखेंगे कि ये मिक्सचर कढ़ाई छोड़ने लगता है, ये सिकुड़ जाता है। इस स्टेज पर हम एक प्याले में पानी लेंगे और इसमें थोड़ा सा मिक्सचर इस पानी में डालेंगे और चेक करेंगे इस तरह से। इसे जिस शेप में बना लो बन जाता है और हाथों में चिपकता नहीं है। अब यहाँ पर कढ़ाई में मिक्सचर एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। ये कढ़ाई में चिपकता नहीं है। ये एक तरह से लूई जैसे बनकर तैयार हो गया है। इसे हमने एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने के लिए रख दिया था। ये ठंडा हो गया है। इसे पूरा ठंडा नहीं करना है, हाथ से हम छू सके इतना ठंडा होना चाहिए।
अब हम पहले हाथों को तेल लगाएंगे, इसे इस तरह खींचेंगे। 5 मिनट तक इसे हाथों की मदद से खींचेंगे तो इसका कलर थोड़ा सा लाइट हो जाता है। अब इसकी हम पहले लुई बनाएंगे और फिर इस तरह लंबे शेप में बना लेते हैं। लुई बनाते वक्त चॉपिंग बोर्ड पर पहले तेल लगाएंगे ताकि ये चिपके नहीं। आप देख रहे हैं ना, मैंने इसे लंबे शेप में बना लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। छुरी की मदद से हम इसे अपने मनपसंद साइज़ में कट करेंगे। देखिए, इसे हमने कट कर लिया है। इसे ऐसे भी रख सकते हैं या फिर हाथों की मदद से गोल गोलियां बनाएंगे। हमने इसे गोल शेप में बना लिया है। अब हम एक प्लेट में पिसी हुई शक्कर लेंगे और उसमें ये गोलियां डाल देते हैं। इसे मिक्स करेंगे ताकि ये एक दूसरे से चिपके नहीं। शक्कर हर तरफ बराबर से कोट हो गई है। अब इसे एक हवाबंद डब्बे में भरकर रख देते हैं। ये ख़राब नहीं होता है और ना ही इसे फ्रीज में रखने की ज़रूरत है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये झटपट बनने वाली अदरक की कैंडी बनकर तैयार है। इसे खा लेने से बदन दर्द, सर दर्द, सर्दी ज़ुकाम सबसे राहत मिलती है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई है तो इसे बनाइए, खाइए और कमेंट करके मुझे बताइए आपको कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कमेंट के साथ दोस्तों में शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल में अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो नई रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए बाय।